मैदा है जो पकौड़ों में ज़्यादा इस्तेमाल होता है, तो हम इसे बना रहे हैं। ये इस साइज का होना चाहिए। देखें, ये कश्मीरी मिर्च डाल रहे हैं हम, और ये हम अंडे पकोड़े बना रहे हैं। आप इसका पूरा प्रोसेस देखेंगे। और ये हेल्दी है। और ये धने धनिया, ये धनिया जा रही है। और ये नमक, ये चाइनीज नमक। पाकिस्तानी नमक भी थोड़ा सा डाल रहे हैं। ये मिज़ान कोरमा है, और इसकी मिकदार देख के डालनी है, ज़्यादा ना हो जाए। ये थोड़ा सा चूरन जा रहा है, वो भी पाकिस्तानी। और ये इस टाइम हमारा मैदा तैयार हो चुका है। गरमंडे पकोड़े, आओ पकोड़े, गरमांडे गरमंडे पकोड़े, अंडे पकोड़े। थोड़ा कम वजन। हाँ, मजा आना है, खाने का मजा आना है। ये ऑयल जा रहा है। ये हम अंडे के पकोड़े बना रहे हैं। हेलो। वाह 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 वाह, टेस्टी है, वो टेस्टी है पकोड़े। जिंदगी का तो अपना मजा है ये।